दोस्तों इस आदमी को अपने कार के पहियों को काटते हुए देखकर मुझे भी लगा था कि ये तो पागल हो चुका है, पर जो चीजें आदमी अपनी गाड़ियों के साथ करने वाला है उसे देखने के बाद तो आपको भी मजा आ जाएगा। पर आखिर वो क्या करने वाला है उसे देखने से पहले अगर आप एक लड़के हो तो इस वीडियो पर कमेंट करो, और अगर आप एक लड़की हो तो इस वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब भी जरूर से कर दो, और अगर दोनों ही नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा कि आप कुछ और ही हो। अबे साले। दरअसल आदमी अपनी पुरानी गाड़ियों को चलाकर बहुत ही ज्यादा थक जाता है, इसलिए ये पहले तो अपनी गाड़ियों के टायर को काटकर निकाल लेता है। इसके बाद वो कुछ खिलौने को लेके आता है और उसे अपने टायर्स पर टेप की मदद से चिपका देता है, और फिर जैसे ही सभी खिलौने को चिपका देने के बाद जिसे ये उस गाड़ी को स्टार्ट कर देता है तो उस खिलौने से बड़ी ही मजेदार सी आवाजें आने लग जाती है।